अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, हमारे चैनल पर आपको तहे दिल से खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं जवेद इकबाल। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेडिकल इन्फो बी के। अच्छा दोस्तों, आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सबसे पहले इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें ताकि हर आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे और आपको बआसानी वीडियो मिल सके। अच्छा दोस्तों, आज की हमारी जो मेडिसिन है वो है पल्मोनाल सिरप। इसके बारे में जानते हैं, इसका काम क्या होता है, यूज़ साइड इफेक्ट सब जानते हैं इस वीडियो में। ये किसके लिए काम करता है, जो कि पाकिस्तान में बुज़ुर्गों के नाम के सिरप के तौर पर मशहूर है। सीसीएल कंपनी पाकिस्तान में बना रही है। इस सिरप का नाम है पल्मोनाल। सबसे पहले हम जायज़ा लेंगे इसके इस्तेमाल कौन कौन से हैं और किन ये फ़ायदे और कौन से नुकसान हैं, और इस सिरप का कॉम्बिनेशन क्या है, इसमें कौन से अज़ा शामिल हैं। क्लोरोफेनामाइन मेटल 5 mg पाया गया, इसमें पोटाशियम हाइड्रोनेट 0.10 mg पाया गया, टर्बाइन हाइड्रोनेट 10 mg पाया गया, एमोनियम सिट्रेट 25 mg इसमें पाया गया है। ये एक बुनियादी तौर पर एक एंटी हिस्टामाइन सिरप है जो कि गले में खराश की वजह से खांसी को रोकता है। और दूसरा, इसमें कॉम्बिनेशन में शामिल और अद्वियात से ये बगलम खांसी, दूसरी खांसी या टीबी के अलावा किसी भी तरह की खांसी के लिए मुफीद है। इसको बुज़ुर्गों का सिरप कहा जाता है क्योंकि ये असर ज़्यादा करता है। इसके इस्तेमालात के कई तरीक़ाकार हैं, मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इस्तेमाल करते हैं। बेहतरीन तरीका ये है कि इसको नीम गर्म पानी में 3 टाइम 2-2 चम्मच इस्तेमाल किया जाता है और खांसी दूर हो जाती है और मरीज़ सुकून महसूस करने लगता है। दूसरा, इसका ये फ़ायदा है, ये प्रेगनेंसी में सेफ है, यानी हमला औरतें भी इस सिरप को इस्तेमाल कर सकती हैं और बच्चों में भी डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक आप इस्तेमाल करवा सकते हैं। अच्छा दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाले वीडियो नोटिफिकेशन आपको तक पहुँचता रहे। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।